नहीं रे, ऐसा कुछ नहीं है। पापा, आप ये रूम से बाहर जाओगे? क्यों? पबजी खेलनी है? नहीं, पबजी तो उसके अंदर चलती भी नहीं है, बहुत फालतू चलता है, कितना लैग होता है, मज़ा नहीं आता है। वो क्या है, मुझे यहाँ पर वीडियो शूट करना है ना, इसीलिए वो नया फ़ोन लिया है ना, तो यूट्यूब पे अनबॉक्सिंग करना है। तो प्लीज़ जाओगे बाहर? जाओ, करो। मैं जाता हूँ ऐसे, पर हाँ, कुछ उलट सुलट मत बोलना। गाली वाली है तो बिल्कुल भी नहीं, ठीक है? जाओ, अपना इंट्रो दो। तो हे गाइस, गेम जो आई होप मजा आया। जैसे वेलकम टू माय चैनल एंड अ ब्रांड न्यू अनबॉक्सिंग वीडियो। तो मुझे बहुत टाइम से अनबॉक्सिंग करना था, और मैं किस चीज़ की अनबॉक्सिंग करता, क्योंकि मुझे कुछ पेड प्रमोशन ऐसा कुछ नहीं था। तो मैंने फाइनली एक फ़ोन लिया नया, मुझे बहुत टाइम से लेना था फ़ोन। तो गाइज, मैं दो चीज़ में फंसा हुआ था कि मैं Redmi Note 8 Pro लूँ या Realme XT लूँ। ये दो फ़ोन में से मैं एक फ़ोन लेने वाला था, और Realme XT में मैं इसलिए गया क्योंकि ये दो सिम कार्ड प्लस मेमोरी कार्ड दे रहा था मुझे। और Redmi Note 8 Pro में ऐसा था कि अगर आप एक सिम डाल सकते हो या एक मेमोरी कार्ड या दो सिम कार्ड, तो ये चीज़ मुझे बिल्कुल नहीं जम रही थी। तो इसलिए फिर मैंने Realme XT लिया, बिकॉज मेरे पास मेमोरी कार्ड था, और मेरे मेमोरी कार्ड के अंदर बहुत से ऐसे मेमोरीज थे, बहुत से ऐसे फोटोज थे, बहुत से ऐसे डॉक्यूमेंट्स थे। तो यस, फिर मैंने Realme XT लेने का सोचा और मैंने Realme XT लिया। तो ये बात तो होती रहती है, तो चलिए अभी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये है Realme XT। एक्चुअली मैंने इसकी अनबॉक्सिंग 2 दिन पहले कर दी थी, और मुझे फ़ोन देखना था कि ये कैसा है कैसा नहीं। तो इसी के साथ मैं आपको बता सकता था कि कैसा फ़ोन है ये। तो यस, मैंने इसकी अनबॉक्सिंग कर दी है, बट फिर भी वेलकम टू द Realme फैमिली। यस, थैंक यू। लेट एमरेंस अ न्यू जर्नी। और ये है भैया फ़ोन। ये कवर तो मुझे उसी के साथ मिला था फ्री में। एक्चुअली इसके दो कलर्स है, एक वाइट है और एक पर्पल ब्लू है। तो उसके पास वाइट था नहीं, तो इसलिए मैंने पर्पल ब्लू ले लिया। तो यस, और फिंगरप्रिंट सेंसर भी है। रियलमी एक्चुअली के कैमरा की बात करें तो इसके बैक कैमरा 64 मेगापिक्सल। इट्स द फर्स्ट फोन इन द कंट्री जो 64 मेगापिक्सल हमें ऑफर कर रहा है, और उसके साथ 8 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल। यस, इट्स एन रेयर कैमरा। और इसके फ्रंट कैमरा की बात करें तो वो है 16 मेगापिक्सल। अब हम इसके कैमरा क्लियरिटी की टेस्ट करते हैं। तो यस, अभी मैं वीडियो में हूं, तो वीडियो में ओके, सो ये 720p 1080p और 4K। अच्छा, तो तीनों में तो यस 4K की देखते हैं क्लियरिटी कैसे है। तो यस, इट लुक्स नाइस। ओके, सो ये जूम कितना होता है देखते हैं। टू। ओके, तो ये लास्ट 5 टाइम्स ही जूम हो सकता है, और Redmi Note 8 Pro में शायद से 10 टाइम जूम होता है। तो यस, इतना तो चलता है। तो ये है 64 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल, और ये है फ्लैश लाइट। ओके, सो इट्स गुड। अब हम आते हैं इसके फ्रंट कैमरा पे। ओके, सो वीडियो में अगर हम बात करें फ्रंट कैमरा की, तो ये है 1080p और 720p। ओके, तो ये यहां तक ही जाता है। अभी हम इसके फोटो की बात करते हैं कि कैसा है कैसा नहीं। ओके, तो फोटो भी बहुत सही है। इसके अंदर HDR क्वालिटी सपोर्ट है। तो ये है अल्ट्रा 64 मेगापिक्सल लाइव पैनो टाइम लैप्स स्लो मोशन। आपको जो लेना है ले सकते हैं, अगर आप एज ए यूट्यूबर है तो, और आपको कुछ भी करना है तो आप इसे कर सकते हो। तो इसके पोर्ट्रेट, ओके, सो पोर्ट्रेट में भी है, आप बैक साइड पोर्ट्रेट ले सकते हो। अब हम फ्रंट की बात करते हैं, तो फ्रंट में भी पोर्ट्रेट सपोर्टेड है। तो देखो ये, तो यस, बैक पूरा ब्लर हो रहा है। अभी इसके मेन फोटो की बात करें तो ओके कैसे है, तो ओके, सो इसके 16 मेगापिक्सल की कैमरा की बात बहुत सही है, ये बहुत अच्छा चल रहा है। तो यस, सो फार सो गुड, बहुत सही है। तो यस, कैमरा क्लियरिटी की बात तो हो गई। अब आते हैं इसकी बैटरी पावर पर। इसकी बैटरी पावर है 4000 mAh। तो यस, मैंने 2 दिन हो गए ये फ़ोन लेके, और ये फ़ोन की बैटरी पावर बहुत अच्छी है, बहुत सही चलती है। अगर आप बिल्कुल भी यूज़ नहीं करोगे तो ये 2 से 3 दिन चलेगा। अगर आप मैक्स टू मैक्स यूज़ करोगे तो ये पूरा दिन चलेगा। और यस, ये क्विक चार्ज है। ये इसको चार्जिंग होने को टाइम लगता है नॉर्मली 1 आवर 25 मिनट्स और 30 मिनट्स, उससे ज़्यादा नहीं लेता, क्योंकि मैंने ये टाइमिंग देखा था 0 to 100 में। अगर 0 to 100 देखे तो 1 आवर 25 मिनट्स, अगर बीच में हो तो फिर हो जाता है क्विक चार्जिंग बहुत फटाफट है।
गाइस इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसका प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन 712 और इसकी चिप बिट है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 712। तो यस ये बहुत अच्छा प्रोसेसर है। तो गाइस अभी हम डिस्प्ले की बात करते हैं तो इसका डिस्प्ले है 6.43 इंचेस उतना होगा। तो गाइस अभी हम सिक्योरिटी की बात करते हैं तो इसकी फिंगरप्रिंट सेंसर पोजीशन ऑन स्क्रीन पे है, तो आप फिंगरप्रिंट सेंसर रख सकते हो और इसका फेस कैम भी है, तो अगर आपको फेस कैम रखना है तो आप रख सकते हो। बहुत अच्छी है इसकी सिक्योरिटी। तो अभी कस्टम यूआई की बात करते हैं तो इसका कस्टम यूआई है कलर्स ओएस। मुझे कल ही अपडेट आया था और मैंने कल ही अपडेट किया था, बहुत अच्छा है। और इसके अंदर डार्क मोड भी है, तो आप डार्क मोड में भी कर सकते हो। बट डार्क मोड मैं आपको बोलूंगा तो इसकी डार्क मोड बहुत फालतू है, अगर आपको डार्क मोड में नहीं रखना है तो आप नहीं रख सकते हो। और ये फोन की सबसे खराब बात यह है कि इसके अंदर पावर ऑफ बटन बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको फोन स्विच ऑफ करना है तो आप नहीं कर सकते हो। अगर आपको फोन स्विच ऑफ करना है तो आपको गूगल में जाके लिखना पड़ेगा टर्न ऑफ माय फोन, ये वो फलाना ढिमकाना इफ यू वांट। तो इसकी Realme XT की ये बात सबसे फालतू है। तो यस अभी इसकी गेमिंग इफेक्ट्स पे आते हैं। मुझे पता है आप लोग वीडियो इसलिए देख रहे हैं, बहुत शाणे लोग हो आप लोग। तो यस इसकी गेमिंग इफेक्ट्स पे आते हैं। गेमिंग इफेक्ट्स बहुत अच्छी है, मैं ट्राई करके देख चुका हूँ। इसके अंदर बहुत अच्छी चलती है गेम। अगर आपको डाउनलोड करना है तो आप करके देख सकते हो। Realme XT फ़ोन अच्छी है। अगर रेटिंग की बात हुई तो मैं इस फ़ोन को 7 रेटिंग दूंगा मेरी तरफ से। तो यस इसके अंदर आप पबजी खेल सकते। क्या पबजी तो उसके अंदर चलती भी नहीं है, बहुत फालतू कितना लैग होता है। फक